Hi guys, welcome back to Obviously Stream. And those of you guys who don't know me, then hi, my name is Nidhi and I make videos related to beauty, skincare and lifestyle. So if all these things are your vibe, then don't forget to subscribe to my channel and also hit that bell notification icon so that whenever I post video, you guys will get notified. And with that being said, let's just try to move on to today's video. Cause I'm not just a pretty girl. Each one of you who wished me on my birthday, it means a lot to me guys, and you guys have made my birthday even more and more special by wishing me and giving me such a lovely and warm wishes. Like guys, I love you, literally I love you, each one of you, and thank you so much for supporting me, loving me from past 1 year. And it has been such a emotional, such a lovely bond with you all guys. So I just love you all, like, and I am sending hugs and kisses to each one of you who wished me on my birthday. Like, I love you all, yeah. And yeah, that's all. And in today's video, I'm going to share 21 random facts about me, because since I had done 21 this year, so it has to be 21 random facts. And उसके साथ साथ मैंने ये मेकअप लुक भी क्रिएट किया है. मैं बोलते जा रही थी और साथ साथ मैंने मेकअप भी किया है. सो दिस इज व्हाट आई केम अप विद. एंड इफ यू आर इंटरेस्टेड इन नोइंग मोर अबाउट मी, देन प्लीज कंटिन्यू वॉचिंग. बट बिफोर मूविंग अहेड इन द वीडियो, आई वुड लाइक टू शेयर सम ऑफ द क्यूट एंड लवलीस्ट मोमेंट फ्रॉम माई बर्थडे. बिकॉज दिस टाइम माई बर्थडे वॉज इवन मोर एंड मोर स्पेशल, बिकॉज दिस टाइम आई हैड क्यूट अ लिटिल बर्थडे पार्टनर विथ मी. एंड मेरे साथ एक मेरा बर्थडे पार्टनर था, एंड और वो मेरे भैया और भाभी का बेटा था. उसका फर्स्ट बर्थडे था और मेरा 21st बर्थडे था. तो इट वॉज वे टू मच स्पेशल फॉर मी, बिकॉज इट जस्ट फील सो स्पेशल वैन यू हैव अ बर्थडे बर्थडी विथ यू फ्रॉम योर फैमिली. एक बहुत ही स्पेशल फीलिंग थी. सो दैट्स वाई आई वॉन्ट टू पुट दैट क्लिप इन दिस वीडियो, सो दैट जब भी वो बेबी बड़ा हो या फिर जब भी मैं बड़ी हूँ, तो हम दोनों मिलके ये देख सके दैट हाउ वी हैव सेलिब्रेटेड हिज फर्स्ट बर्थडे एंड कितना स्पेशल था हम दोनों के लिए. सो दैट्स व्हाई आई वांट टू इंसर्ट दैट क्लिप इन दिस वीडियो, सो दैट ये एक फॉरएवर मेमोरी हो जाए. बिकॉज यूट्यूब से वीडियो कहाँ जाने वाला, हमारे फ़ोन से डिलीट भी हो जाएगा, बट यूट्यूब से कौन डिलीट करने वाला है. सो आई रियली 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 वॉन्ट पुट दैट ब्यूटिफुल एंड सच अ क्यूट लवली मोमेंट क्लिप इन दिस वीडियो. ऑल्दो बहुत ही ज़्यादा रोया, लाइक बहुत रोया थ्रू आउट ऑल द केक कटिंग एंड ऑल दिस बर्थडे सेलिब्रेशन टाइम, बट इट वॉज क्यूट ब्रो. सो आई एम जस्ट गोइंग टू इंसर्ट दैट क्लिप, सो आप वो देख लो एंड देन वी विल मूव ऑन टू माई रैंडम फैक्ट. सो या एंड एंजॉय. ओके, सो आप लोगों ने क्लिप्स तो देख लिए होंगे बर्थडे के, एंड नाउ लेट्स जस्ट क्विकली मूव ऑन टुडेज वीडियो. एंड ऑल्सो आई एम हैविंग माय कॉफी, सो चीयर्स.
Alright guys, so first of all I'm going to start with my skincare and then we will move on to my makeup, and whatever the product I'm going to use, I will flash it on the screen so that though no random facts and makeup products may aap log confused now, isliye I will not be able to talk to you all about the makeup products which I'm going to use. So I hope it makes sense, and now let's just get into the video. Okay, so the very first fact about me is my name is not Roshni, my name is Nidhi, and मैंने इस चैनल का नाम रोशनी फिल्म क्यों रखा है, if you guys want to know about that, then I'll provide a one video link down in the description and also on the I button so that आप वो वीडियो जाके देखो, then you will get a clear idea that why I kept Roshni फिल्म as channel name. Fact number 2 is my zodiac sign is Libra, and according to my kundli, like हमारे घर में कुंडली बनते हैं, तो उसके according मेरा zodiac sign जो है वो Cancer है, okay? So yeah, I'm all the time confused between all these two zodiac sign, like actual में होता क्या है, but I prefer more of my birthday month वाला zodiac sign, but prefer करती हूँ that is Libra. So yeah, that. And fact number 3 is I can't see anyone having tablets because पता नहीं क्यों जब मैं किसी को टैबलेट खाते हुए देखती हूँ मेरे को बहुत अजीब सी मतलब कुछ तो होता है अंदर से, and I can't see anyone like. But then groups one fact number 4 is I can't swallow tablets. Like मैं टैबलेट को डायरेक्टली निगल नहीं सकती हूँ, मैं टैबलेट चबा के खाती हूँ. I know it's very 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 weird, but yeah, that is another fact of mine. I know guys, you are going to get to know a lot of random and weird facts about me. So please aap ek to apni seat belt baandh lo and let's start. Fact number 5 is that I am the queen of procrastination. I procrastinate a lot, like a lot. I don't think there is anyone in this entire universe jo mere se zyada procrastinate karta hoga. If you are someone, अगर आप हो तो प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, हमारे बीच में कॉम्पिटिशन रखा जाए तो एंड आई विल बी द विनर, बिकॉज एंड आई जस्ट डोंट लाइक इट ब्रो, लाइक मैं बहुत परेशान हूँ इससे. फैक्ट नंबर 6 इज आई प्लान अ लॉट, लाइक अ लॉट गाइस, एंड अगर मैं अपने प्लानिंग के हिसाब से चलूँ तो मेरी लाइफ एकदम सॉर्टेड है, बट ऐसा कभी होता नहीं है, और ऐसा कभी भी नहीं हुआ अभी तक कि मैं अपनी मैंने जो प्लान किया उसके अकॉर्डिंग कोई भी टास्क करूँ. मैं बहुत ही अच्छे से लाइक आई प्लान एवरीथिंग वेरी कैलकुलेटिवली वेरी वाइजली, बट द सैडेस्ट पार्ट इज दैट आई डोंट वर्क अकॉर्डिंग टू इट. सो या दैट इज अनदर फैक्ट अबाउट मी, एंड आई हैव ट्राइड टू चेंज दिस हैबिट सो मैनी टाइम्स, लाइक सो मैनी टाइम्स, बट कभी कुछ हुआ नहीं है उससे. तो फैक्ट नंबर 7 इज व्हेन आई वाज चाइल्ड आई वाज बेस्ट काइंड ऑफ गर्ल, लाइक मम्मी और चाची में जो भी बातें होती थी, मतलब मम्मी और चाची अगर किसी दूसरे के बारे में बिचिंग कर रही तो मैं वो बात उस चाची को जाके बता देती थी कि चाची मम्मी आपके बारे में सब बोल रही है. आई वॉज लाइक दैट टाइप ऑफ गर्ल ब्रो, एंड मैं घर में बहुत लड़ाइयाँ करवाती थी. सो यार दैट इज अनदर वियर्ड फैक्ट अबाउट मी. ओके, सो फैक्ट नंबर 9 इज कि मैं बचपन में बहुत ज़्यादा पिटाई खाई हूँ, बहुत बहुत ज़्यादा, एंड अभी 4 साल पहले तक मैं मम्मी से पिटाई खाते आई हूँ. और एक बार क्या हुआ था, आई थिंक आई वॉज ऑफ लाइक 6 to 7 ईयर ओल्ड, तो उस टाइम हमारी एक ट्यूशन टीचर थे, ठीक है, उनका नाम गोपाल सर था, तो वो हमें पढ़ाने आते थे, तो उस दिन संडे था, ठीक है, तो संडे को तो टीचर पढ़ाने नहीं आते हैं, बट उन्होंने बोला था मेरे को कि वो पढ़ाने आएंगे संडे को भी, ठीक है. तो मैंने क्या किया, मैंने उनका होमवर्क नहीं किया एंड मैं अपने मौसी के घर चली गई जब उनका पढ़ाने का टाइम आया था तभी, बिकॉज माई मॉम एंड माई मासी दे टू लिव इन द सेम प्लेस. तो मैंने उनका होमवर्क नहीं किया था, और जब उनके पढ़ाने का टाइम हुआ, मतलब जब उनके घर आने का टाइम हुआ, तो मैं उस टाइम मौसी के घर चली गई, बिकॉज दैट डे वाज संडे एंड मैंने किसी को बताया नहीं था घर में कि आज सर पढ़ाने आने वाले हैं, और उस टाइम मैंने होमवर्क भी नहीं किया, एंड जब सर आया तो ऑफकोर्स वो वापस लौट के चले गए बिकॉज आई वॉज नॉट इन द होम. एंड देन व्हेन आई केम बैक एट आई थिंक आई केम बैक टू माई होम एट अराउंड 7 or 8 इन द नाइट, एंड वो 8:30 बजे रात को आए थे, और उस टाइम लाइट नहीं थी, ठीक है, तब भी वो आए, और उन्होंने वो बस स्पेशली ये चेक करने आए थे कि मैंने होमवर्क किया है या नहीं किया है, और आए और मैंने तो होमवर्क नहीं किया था, इसलिए तो मैं भागी थी वहाँ से. तो उन्होंने क्या किया, वो बस आए थे
और मेरे को इतना मारा उन्होंने, मेरे को लिटरली उन्होंने इतना ज़्यादा पीटा और वो बस पीट के चले गए। लाइक 10 मिनट उन्होंने मेरे को पीटा और चले गए। और सर मम्मी पापा कोई थे नहीं, तो वो लोग बाहर थे, बिकॉज ऑफकोर्स देयर वॉज नो लाइट इन द होम, तो वो लोग बाहर थे, तो उन्हें पता भी नहीं था मेरे को पीटा जा रहा है। ठीक है, द नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग, और उसके बाद मैं रोटो के सो गई। एंड नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग, और हमारा एग्जाम भी चला था, ठीक है। तो नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग जब पापा मेरे को पढ़ा रहे थे, तो उन्होंने देखा कि मेरा आँख जो है वो बहुत ही ज़्यादा रेड हो गया था। पापा को पता चला कि उन टीचर ने मेरे को मारा था। एंड मेरा और उससे मैं एग्जाम था, तो मैं एग्जाम देने भी गई थी, ठीक है। तो फिर और वो जो उनके ट्यूशन वाले टीचर थे वो वहाँ पे भी पढ़ाते थे, स्कूल में भी पढ़ाते थे, ठीक है। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ये तुम्हारा आँख कैसे रेड हो गया, तो मैंने बोला उन्हें कि मेरा भाई जो है, लाइक प्रिंस, मेरा भाई का नाम प्रिंस है, तो मैंने बोला उन्हें कि प्रिंस ने मेरे को टॉर्च से मार दिया मेरे आँख पे। इमेजिन गाइज, आई वॉज सो स्केयर्ड विद दैट टीचर कि मैंने उन्हें उनके मुँह पे ये तक नहीं बोला कि आपने मुझे मारा है इसलिए मेरा ऐसा हुआ है। सो या दैट वॉज इट अबाउट दिस स्टोरी। व्हेन दैट टीचर केम टू माई हाउस, everyone, literally everyone, मम्मी पापा चाचा चाची, हमारे घर में जितने भी काम करने वाले लोग थे, literally everyone, सब उन टीचर पे चढ़ गए। एंड दे ऑल वेर लाइक कि ऐसे कोई बच्चा को मारता है एंड ऑल मारना है। और माई मॉम वॉज लाइक मारना तो पीठ पे मारो भाई, लाइक सीरियसली मम्मा, ऐसे उन्होंने किया था। लाइक इमेजिन हाउ बैडली आई वॉज बीटन दैट टाइम। एंड उसके बाद से वो टीचर ने उसको मारना छोड़ दिया, मारना नहीं छोड़ा था, उन्होंने फिर से मारना स्टार्ट किया, बट वो पीठ पे मार देते थे। So yeah, that was long fact. That is fact number 9. So fact number 10 is, जब मेरे बोर्ड्स के पेपर हो रहे थे क्लास 10 के, तो that time I was not allowed to talk to any of my friend, because मम्मी का एकदम strict action था कि this is your board time and you have to focus on your studies. तो इसलिए मम्मी ने मेरे को किसी भी फ्रेंड से बात करने के लिए मना किया था। But क्या हुआ, मम्मी को नीचे पानी चालू, मतलब मोटर चालू करने के लिए नीचे जाना पड़ा। एंड दैट टाइम वॉट आई डिड इज, मैं बाथरूम में जाकर अपने फ्रेंड से बात कर रही थी, एंड सडनली मतलब एक मिनट बाद मम्मी ऊपर आ गई एंड मम्मी फ़ोन खोलने लगी। एंड आई वॉज हेल्प स्केयर्ड ब्रो, मैंने क्या किया, मैंने फ़ोन फ्लैश में डाल दिया था। I had done hell lot of cans, and if I would say to say you all guys, like all the cans that I have done since childhood till now, then maybe ye video bahut chota ho jayega uske liye. So yeah, that is another random fact about me. Okay, chodo yaar ye sab can aise card nahi batate, because fir wo bahut zyada lamba chala jayega. Okay, so yeah. Fact number 11 is, I used to love dogs, like literally मैं डॉग के पीठ पे बैठ के उसे किस करती थी, बट अनटिल आई थिंक आई वॉज इन 7th स्टैंडर्ड, और फिर मेरे को एक कुत्ते ने बहुत ही गंदा काटा, लाइक यहाँ पे काटा, मेरे पैर पे काटा था, तो उसने मेरे को बहुत ही गंदा काटा। दैट फ्रॉम दैट टाइम आई हेट डॉग्स एंड आई एम स्केयर्ड एएफ विद डॉग्स, लाइक एंड फ्रॉम दैट टाइम आई लिटरली हेट डॉग्स नाउ। और उससे पहले मेरे को डॉग्स बहुत ही ज़्यादा पसंद थे, तो आई एम स्केयर्ड एएफ विद रैट्स एज वेल। अगर मैं यहाँ पे खड़ी हूँ और कोई मेरे को चूहा भूल दे, मैं उछल के पता नहीं कहाँ चली जाऊँगी। और सबसे ज़्यादा मैं चूहे से डरती हूँ, उसके बाद डॉग से, फिर मैं कोई एनिमल से उसके अलावा नहीं डरती हूँ। फैक्ट नंबर 12 इज, आई कांट वर्क आउट 4 डेज इन अ रो, लाइक अगर वो ऐसा दिन अभी तक नहीं आया है मेरी ज़िंदगी में कि मैं लगातार 4 दिन तक वर्कआउट करी। Fact number 13 is, I just love shopping. Shopping for me is a mood lifter. अगर मैं बहुत ही ज़्यादा उदास हूँ, बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस हूँ, मेरे को शॉपिंग लेके चलो ब्रो, I will be the chillest person after that. So yeah, for me shopping is therapy, shopping is my mood lifter, shopping is everything ब्रो. अगर तुम्हें को इम्प्रेस करना चाहते हो तो तुम मेरे को शॉपिंग पे लेके चलो, and I will be the happiest person. Number 14 is, I can survive on pizza and Maggie for rest of my life bro. Like तुम मेरे को पिज़्ज़ा और मैगी दे दो, मैं अपनी ज़िंदगी काट लूँगी वो भी खुशी से, विदाउट अ सिंगल कंप्लेंट। I love pizza, I love Maggie bro. So yeah, that is another fact about me. Okay, so fact number 16
रूटीन इज आई कांट सर्वाइव सिंगल डे विदाउट कॉफी. मेरे को कॉफी चाहिए, चाहे वो हॉट कॉफी हो या कोल्ड कॉफी हो या ब्लैक कॉफी विद शुगर हो. आई रियली नीड टू हैव कॉफी. आई एम जस्ट एडिक्टेड विद कॉफी. दैट इज अनदर फैक्ट. ओके, आई थिंक आई हैड स्पोकन अ लॉट. लाइक जब मैं ये वीडियो शूट कर रही थी तो उस टाइम मेरे को लगा था कि मैं 21 रैंडम फैक्ट्स अपने बारे में कहाँ से लाऊंगी, बट एवरीथिंग इज जस्ट गोइंग आउट एंड आउट. मेरे को ज़्यादा सोचना भी नहीं पड़ रहा अपने फैक्ट्स के बारे में. लाइक वाओ, फैक्ट नंबर 17 इज दैट आई डोंट गिव अप ऑन थिंग्स वेरी इजली. फिर वो चाहे कोई भी चीज़ हो, लाइक कोई भी चीज़ हो, इट शुड बी रिलेटेड टू आइदर इट शुड बी रिलेटेड टू माई करियर और कोई फ्रेंडशिप है या कोई पर्सनल रिलेशनशिप है. आई डोंट गिव अप ऑन थिंग्स वेरी इजली. जब तक मैं अपना 200% 500% ना दे दूँ, आई डोंट गिव अप ऑन इट ब्रो. फॉर एग्जाम्पल, अभी रिसेंटली मेरे इंस्टाग्राम पे कोई भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं. ओके, लाइक ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते. पहले मैं इंस्टाग्राम पे मेरे वीडियो डालते के साथ 1000 व्यूज, रील्स पे 1000 व्यूज, 2000 व्यूज चले जाते थे. बट राइट नाउ हार्डली 500 व्यूज क्रॉस कर रहा है. इन सब चीज़ों के कारण मैं एक पॉइंट पर मैं बहुत ज़्यादा डीमोटिवेटेड, डिप्रेस फील करती हूँ. फिर दूसरे टाइम आई विल बी लाइक लेट इट ग्रो, लाइक लेट आई हैव टू जस्ट कीप पोस्टिंग एंड पोस्टिंग. मे बी बात भी है मेरी वीडियोज पिकअप करें एंड ऑल. सो या आई एम जस्ट लाइक दैट, आई डोंट गिव अप ऑन थिंग्स वेरी इजी. आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट. और अगर फिर नहीं हो रहा है तो फिर लाइक ओके लेट जस्ट कीप दैट थिंग असाइड एंड फोकस ऑन अनदर थिंग दैट इज हैपनिंग एंड ऑल. सो या दैट इज अनदर रैंडम फैक्ट अबाउट मी. So fact number 18 is that I hate when someone ignores me. Like if you don't want to talk to me, just say it on my face and go. I will not mind at all. मेको एकदम बुरा नहीं लगेगा because guys we all are human. अगर आप मेको पसंद अभी करें तो it's not necessary कि दूसरा आप बात भी आप मेको पसंद करोगे. Okay, it's like we all are human and our choices get changed. तो उसमें तो वो ज़्यादा बुरी बात नहीं. बट आई हेट वेन समवन गोस्ट मी, आई हेट वेन समवन इग्नोर्स मी. लाइक आई डोंट थिंक एनी वन ऑफ अस इन दिस एंटायर यूनिवर्स डिजर्व टू बी इग्नोर्ड. सो या आई हेट वेन समवन इग्नोर्स मी. लाइक आई लिटरली हेट इट ब्रो. एंड आई कांट टेल यू इन वर्ड्स हाउ मच आई हेट इट. नंबर 19 इज माई क्रश गेट चेंज्ड विद इन अ सेकेंड. Like it wouldn't take a single minute or a single second. Agar, for example, few months back my crush was Rishabh Chawla and main usko bahut mereko bahut pasand tha. Like I was like ki shaadi karni hai isse karni hai, pyar karna hai isse karna hai. I was like that and now I think I don't have any sort of feeling towards Rishabh Chawla. So that's how my crush changed and I don't abhi mera koi bhi crush nahi hai. Okay, so fact number 20 is I just love small kids. Jo ekdam chote hote hain, 1 saal 2 saal tak ke bacche mere ko bahut pasand hai aur uske baad jaise wo bacche bade hone lagte hain, oh my god, like ye bacche bahut hi zyada fir badmaash ho jate hain. Wahi cute se bacche jo hote hain wo itne zyada shaitan ho jate hain. Oh my god, I can't tell you all bro. So yeah, that's how. So yeah, and another thing is like मैं हमेशा से चाहती हूँ कि मेरी एक बेटी हो. एंड आई डोंट नो हु इज गोइंग टू बी हर फादर एंड ऑल, बट आई जस्ट वांट अ गर्ल चाइल्ड, छोटी सी क्यूट सी गर्ल चाइल्ड. लाइक दिस इज अनदर वियर्ड फैक्ट अबाउट मी. लाइक मैं अब सारे फ्रेंड्स से बोलती हूँ कि मेरे को एक बेटी चाहिए. पता नहीं उसका बाप कौन होगा, आई डोंट नो अबाउट इट, बट आई रियली नीड टू हैव अ गर्ल चाइल्ड. ओके, सो फैक्ट नंबर 21 इज दैट इफ समवन इज बीइंग नाइस टू मी and then I will get attached to that person very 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 quickly, emotionally, mentally. मैं बहुत ही जल्दी अटैच हो जाती हूँ उस बंदे से या बंदी से. And I to be very honest, I don't think it this is a good thing. You shouldn't get attached to anyone very quickly because you don't know what their intention is. You don't know that whether that person is being nice to you for an intention या फिर वो genuinely आपके लिए अच्छा feel कर रहा है. So yeah, that is all about my random facts. So yeah guys, that was pretty much it for today's video. I hope you guys liked it and if you really did, then please give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. And I will see you guys in my next video. Until then, stay tuned, stay happy and stay positive. And once again, thank you so much. Thank you so much for
मेकिंग इट सो स्पेशल. लाइक कि मेरा यूट्यूब ग्रो करे ना करे, बट आई एम प्राउड विथ वन थिंग दैट आई हैड बिल्ट सच अ क्यूट सच अ लवली कम्युनिटी विथ यू ऑल गाइज. लाइक दो 660 एंड ऑल दोज 2000 पीपल ऑन इंस्टाग्राम. लाइक यू गाइज हैव जस्ट मेड माई बर्थडे वे टू मच स्पेशल. एंड प्लीज़ कीप सपोर्टिंग मी जैसे अभी तक आपने मेरे को सपोर्ट किया, वैसे ही आप आगे भी मेरे को सपोर्ट करते रहो.